एक सुंदर से जंगल में सोन चिड़िया अपने पति के साथ रहती है और दोनों ने बड़ी ही मेहनत से मिलकर जीवन गुजारने के लिए अपना एक सुंदर सा घर तैयार किया है, जिसमें वह बहुत ही सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं। फिर जब एक दिन दोनों दाना लेने के लिए जाते हैं तो अरे सोना, देखो कितने सुंदर दाने हैं ये। मैंने तो ऐसे दाने आज तक नहीं देखे। जी, मैंने भी ऐसे दाने कभी नहीं देखे। चलो खाकर तो देखें, ये खाने में कैसे हैं। अरे ये तो खाने में भी बहुत स्वादिष्ट है। जी, हम ऐसा करते हैं, कुछ दाने घर पर भी खाने के लिए ले जाते हैं। ठीक है सोना, ले जाते हैं। फिर कुछ दिनों बाद सोना अंडे देती है, जिनका रंग बहुत ही सोने जैसा सुनहरी होता है। अरे सोना, देखो इन अंडों का रंग तो दानों जैसा सुनहरी है। जी, मुझे तो लगता है दाने खाने के कारण अंडों का रंग भी दानों जैसा ही हो गया है। देखो तो कितने सुनहरी अंडे हैं। सोन चिड़िया के सुनहरी अंडों की बात पूरे जंगल में आग की तरह फैल जाती है। लाडो, क्या तुमने सुना है, सोन चिड़िया के अंडे सोने जैसे बहुत सुंदर दिखाई देते हैं। हाँ मीनू मौसी, मैंने भी यही सुना है। अभी वही देखने जा रही हूँ कि कितने सुंदर अंडे हैं वो। ठीक है लाडो, मैं भी तुम्हारे साथ अंडे देखने चलती हूँ। फिर वे दोनों मिलकर सोन चिड़िया के घर जाती हैं। अरे सोना, तुम्हारे अंडे तो सच में ही बहुत सुंदर हैं। ये तो सोने से भी ज़्यादा चमक रहे हैं। हाँ लाडो, सुंदर तो बहुत हैं, पर अब इसमें से बच्चे कैसे निकलेंगे ये नहीं पता। चिंता मत करो सोना, बच्चे भी अंडों की तरह बहुत सुंदर होंगे। अगर मेरी मानो तो तुम अपने अंडों की ज़्यादा ही सुरक्षा करो। इतने सुंदर अंडों की खबर पूरे जंगल में फैल चुकी है। सभी शिकारी और चोरों की नज़र अब तुम्हारे ही अंडों पर है। ठीक है मीनू मौसी, हम आज से ही ज़्यादा ध्यान देने की कोशिश करेंगे। फिर एक दिन जब सोन चिड़िया और उसका पति दाना लेकर घर वापस आते हैं तो उनके अंडे चोरी हो चुके थे। सोना, मैंने तुम्हें कहा था कि अपने अंडों का ज़्यादा ध्यान रखा करो। जी मीनू मौसी, ध्यान तो बहुत रखा था। हम दाना लेने के लिए गए थे और पीछे से पता नहीं कौन मेरे अंडे चुरा कर ले गया। और फिर सभी मिलकर अंडों का पता लगाने के लिए चील पुलिस के पास मदद लेने के लिए जाती हैं। फिर चील पुलिस अंडों का पता लगाने में लग जाती है। उसी ही रात अंडों की तलाश करते हुए चील पुलिस को एक सुनहरी रोशनी दिखाई देती है और जब उसने जाकर देखा तो वहां पर कालू कौवा और कालू कौवी अंडों को छुपाने की कोशिश कर रहे थे। कालू जी, ये अंडे तो कुछ ज्यादा ही चमक रहे हैं। इन्हें तो छुपाना ही मुश्किल हो रहा है। ऐसे तो हम इन्हें बेचने से पहले ही पकड़े जाएंगे। हमें इन्हें जल्द से जल्द कहीं पर छुपाना ही होगा। हाँ गौरी, हम अभी इन्हें कहीं सेफ जगह देखकर छुपा देते हैं और मौका पाते ही हम इन्हें बेच देंगे। फिर ही हमें ढेर सारे पैसे मिलेंगे। तभी अंडे छुपाते हुए कालू कौवे को और गौरी कौवी को चील पुलिस पकड़ लेती है। ओ ज्यादा बुद्धिमान पक्षी, इन अंडों का सिर्फ रंग ही सुनहरी है। ये सच में सोने के नहीं हैं। इन्हें बेचकर तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। अब खाओ इस चक्कर में जेल की हवा। फिर चील पुलिस उन अंडों को जाकर सोन चिड़िया को दे देता है। फिर कुछ ही समय के बाद उन अंडों में से दो प्यारी सी चिड़िया निकलती हैं।